आसमान कितना नीला नीला दिख रहा है यार, एकदम नीला नीला हो गया आसमान। आई डोंट नो कि कैमरे में कैसे दिख रहा है। वो देखो सामने, देखो यार क्या सुंदर नज़ारा है, कितना मज़ेदार। वाह वाह। देखो क्या सुंदर नज़ारा है। वो आपको पहाड़ दिख रहे होंगे साफ साफ। नॉर्मली पोल्यूशन वगैरह काफ़ी ज़्यादा होता है ना, तो नहीं दिखते। आज बिल्कुल साफ है मौसम। तो देखो कितनी दूर से दिख रहे हैं। वाह, कमेंट करके बताओ कैसे लग रहे हैं ये पहाड़ यार। मेरा दिल नहीं कर रहा अब जाने का, मेरा दिल कर रहा है यहीं पे रुका रहूं और इन पहाड़ों को देखता रहूं। क्या मजेदार पहाड़ है यार। कितना सेटिस्फाइंग है, कितना सुंदर और सेटिस्फाइंग पहाड़ है ये। इतना मजा आ रहा है देख के। पर यार शाम पे तो जाना ही पड़ेगा। चलो रेडो मोटरसाइकिल को और चले ये भी, हम भी चले अपने काम की तरफ। रोड कंस्ट्रक्शन चल रही है। हमारे इस साइड के रोड तो पहले ही बहुत सुंदर है यार। मतलब कोई कोई पैच है, कहीं कहीं पे कोई खड्डा मिलेगा आपको इस रोड पे। बाकी बहुत सुंदर है नॉर्मली ये रोड, पर इनको भी ये सुंदर बनाने में लगे रहते हैं। मतलब अच्छा है, मेंटेन करके रखते हैं। नहीं तो हिमाचल में कई जगह ऐसी हैं जहाँ पे रोड आप इंटीरियर में चले जाओ, रोड नहीं है, मतलब खतरनाक। अब आप ये चंडीगढ़ शिमला जो हाईवे है उसको ही देख लो, पता नहीं कितने सालों से कंस्ट्रक्शन चल रही है और रोड ही नहीं कंप्लीट हो पाया। अभी बीच में सोलन के आसपास जो रोड इतना ख़राब है, बुरी हालत हो जाती है जब भी जाते हैं वहाँ पर उस साइड पे उस रोड से। और वीकेंड्स पे वैसे ट्रैफिक जैम हो जाता है वहाँ पे, उस वजह से इतने लोग चले जाते हैं बेवकूफ़ों की तरह शिमला चले जाते हैं हर वीकेंड। पता नहीं उनको क्या मिलता है शिमला जाके। पता है रोड ख़राब है, पता है ट्रैफिक में 4-5 घंटे तो ऐसे ट्रैफिक में फंसे रहते हैं फालतू से। 3 घंटे लगते हैं शिमला पहुंचने में चंडीगढ़ से, सिर्फ 3 घंटे। और जब ट्रैफिक होती है तो 8-8 घंटे लग जाते हैं, फिर भी लोग जाते हैं। मर्जी है भाई उनकी, हम क्या बोल सकते हैं।
एक बार यहाँ पे मेरे साथ इंसिडेंट हो गया था। ये मोड़ है ना, तो यहाँ से जाकर हॉर्न बजाता हुआ आ रहा था, तो बजाता हुआ क्या हॉर्न मार रहा था कि आगे कोई मोड़ पे आ ना रहा हो। और क्या हुआ, बंदर और उसके बच्चे रोड क्रॉस कर रहे थे। बंदर जो था वो तो रोड क्रॉस करके चला गया, ठीक है, बच्चा बच गया पीछे। मैंने हॉर्न बजाया, मैंने कहा कि आगे ना आ जाए मेरे बाइक के। मैंने हॉर्न बजाया और बंदर को लगा कि मैं बच्चे को उसको छोड़ रहा हूँ, और यार जो बंदर पड़ा मेरे पीछे, मैंने भगाई बाइक उसी टाइम, मतलब किसी तरह बचा हूँ यार उस दिन। तो मेरे को तो लगा बंदर साथ में आके बैठ ही जाएगा मेरी बाइक पे। यार उस दिन तो डर गया था मैं बुरी तरह से। बंदरों से वैसे नॉर्मली कुछ कहते नहीं है, जैसे रोड के साइड पे इतने सारे तो बैठे रहते हैं, कभी कुछ नहीं बोलते। तो उस दिन पता नहीं क्या हो गया था उसको, बंदर को लगा मैं उसके बच्चे को उठा के ले जाऊँगा। इतना डर था तो अपने साथ ही बिठा लेती है, अपने पेट के उठा ले जाती, रोड क्रॉस करवा लेती। बंदर था, बंदर ही थी वो तो पता नहीं, तो जो भी था। बाकी मैं एक रोड ट्रिप प्लान कर रहा हूँ अभी स्पीति के लिए। अपने जो टाटा टियागो है ना उसमें जाते हैं। मैंने सोचा स्पीति जाके आते हैं घूम फिर के। पापा को काम है थोड़ा सा, मैंने बोला मेरे को साथ ले चलो। अब देखते हैं मुझे लेके जाते हैं या नहीं। अगर गया तो अच्छी आपको स्पीति की वीडियो मिलेंगी, और अपनी जो टाटा टियागो है उसकी परफॉर्मेंस टेस्ट भी हो जाएगा। मतलब परफॉर्मेंस टेस्ट तो होता रहता है, पापा लेके जाते रहते हैं, गाड़ी तो अच्छी चलती है। लेकिन मैं कर लूँगा ना, ऑन रिकॉर्ड हो जाएगा वो जो परफॉर्मेंस टेस्ट है ना, कैमरे के ऊपर कैसा परफॉर्म किया उसने, गाड़ी ने कैसी एवरेज दी वहाँ पे पहाड़ों में, एक्सट्रीम कंडीशंस होंगी। और न्यूज़ आ रही थी कि बर्फ़ भी पड़ गई है स्पीति में, तो सर्दी बहुत होने वाली। यहाँ पे इतनी सर्दी हो गई है, ऊपर पता नहीं क्या हाल होगा यार। मतलब इतनी बर्फ बारिश और ठंडी ठंडी लगेगी। यार जो मेरी स्पीति वाली वीडियो होगी ना, उसमें बहुत सारा प्यार बरसाना, बहुत ज़्यादा लाइक्स चाहिए मुझे, और मज़े करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना यार। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो वो स्पीति वाली राइड आप मिस कर दोगे। जल्दी से सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबा देना। हाँ जी, देख ली वीडियो, कैसी लगी? अच्छे लगे सुंदर सुंदर रोड? कमेंट करके बताओ मेरे को जल्दी से। बाकी मैं अभी आप सोच रहे हो मैं शक्ल लेके क्यों आ गया अपनी, अभी तो मैं बाइक पे था। एक्चुअली आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ मैं। मतलब आप सोच रहे होगे कि थंबनेल भी डाला है इसने, आप वेट कर रहे हो कब बताएगा कब बताएगा। बाइक पे तो बताया नहीं मोटोव्लॉग करते टाइम, तो इसीलिए बताने आया हूँ मैं। खुशखबरी ये है कि मेरे चैनल की मोनेटाइजेशन ऑन हो गई है। मतलब मेरे को बहुत खुशी हुई यार। कल रात को, मतलब रात को क्या, आधी रात को हुई थी, कुछ 2:30-3 बजे मेरे को मैसेज आया, मेरे को मेल आई हुई थी यूट्यूब की तरफ से कंग्रेचुलेट करने के लिए। और मैंने सुबह जब उठ के अपना मोबाइल देखा तो वहाँ पे मेल आई हुई थी, तो बहुत खुशी हुई। बाकी मेरे को पता है जैसे मुझे खुशी हो रही, आप सभी को भी खुशी हो रही होगी। जो यहाँ तक वीडियो देख रहा है वो तो मेरा चाहने वाला ही होगा, तभी यहाँ तक पहुँचा है। और अगर मेरे को खुशी हो रही तो आपको भी ज़रूर खुशी हो रही होगी। और बाकी अगर आप मेरे सब्सक्राइबर नहीं हो और तब यहाँ तक पहुँच गए हो वीडियो को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना नीचे जाके चैनल को। बस इतनी सी खुशखबरी देनी थी आपको। बाकी मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।